हेलो दोस्तों, ये जेवा गोट फार्म का ब्रीडर मेमनों का लाट मैं लेकर आया हूँ जो सेल के लिए उपलब्ध है। जिस भाई को ये वीडियो पसंद आए वह मेरे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और जेवा गोट फार्मिंग के चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और जिस भाई को गोट फार्मिंग से रिलेटेड कोई भी सलाह लेनी हो वो मेरे नंबर पर कॉल कर सकता है, या किसी भी बीमारी से रिलेटेड कोई परेशानी हो वो हमसे कॉल करके बात कर सकते हैं। ओके।